तो वेल्कम दोस्तों कैसे हैं हम लोग हमने एक टिटोरियल में देख लिया कि qr code कैसे जनरेट करते हैं किसी भी text या link या फिर string को लेकर अब हम देखेंगे qr code से उसका data कैसे extract करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हमें कुछ python के packages इंस्टॉल करने पड़ेंगे तो command prompt में जाएए as an administrator open करिये package download करिये टिप install करके pyzpy फटाफट यह package install हो जाएगा मेरे पहले से ही है आप install करेंगे ज़ली से install हो जाएगा अब हम python file create करते हैं हमारा code लिखते हैं कैसे हम इस particular qr code से इसका data extract कर सकते हैं python file create करते हैं तो चलिए code शुरू करते हैं सबसे पहले हमने जो package download किया है उसे हम import कर लेते हैं pyzpar उसकी हम inbuilt जो उसके अंदर functions है उन्हें हम import कर लेते हैं अब हम एक और library import करने पड़ेगी जो कि images के साथ काम करने के लिए हमें use आती है python की library है इसमें से हमें image name का function है वह import करना है अब ध्यान से देखिए image का i capital है और pil के 3 letters capital है तो इसको ध्यान में रखना फिर हम एक variable बनाएंगे जिसके अंदर हम pass करेंगे हमारा image को पहले तो decode function पास करेंगे अब हमारी इस qr image को हम pass करेंगे इसके अंदर ठीक है और लेकिन पास करने से पहले हमें open भी तो करनी पड़ेगी न उस image को image library से हम उसे open करेंगे qr.jpg यह image होगी open अब जो भी data में मिलेगा वह basically object होगा decode नाम की class का तो हम उस data करते हैं print कैसे होगा data यह object है जिसके attributes को हम call करके और एक inbuilt function को और call कर रहे हैं जिससे हमारा data print होगा तो इसे save करते हैं और इसको run करते हैं इसे दिखते हैं क्या data मिलता है ओह एरर तो यह बोल रहा है कि module object is not callable ओह हमने open तो लिखा ही नहीं image.open बलती हो गई चलिए फिर से run करते हैं जैसे कि आप देख रहे कि यहां इस qr code के अंदर मेरा YouTube चैनल का link था तो अगर आप भी तक आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe जरू कर देना आए विडियो अच्छा लगा ओ तो like जरू कर देना मिलते हैं अंगले वीडियो में बने रहे ये साथ मिलते हैं अंगले वीडियो में कर दो कर दो